अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك ولم يكن له شريك في الملك الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق السماء يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ سے خطاب فرمایا کرتے تھے، خطبہ دیا کرتے تھے، تو صحابہ فرماتے ہیں اس خطبے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اللہ کی آیات ہی سنایا کرتے تھے، اللہ کی کتاب ہی سنایا کرتے تھے. یا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی لشکر بھیجنا ہوتا تو اس کے بارے میں معلومات اور تفصیلات سے عوام الناس کو آگاہ کرتے اور انسٹرکشنز بھی دیتے. او کما قول، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ کسی راہب کا خطبہ نہیں ہوتا تھا، کسی مولوی کا خطبہ نہیں ہوتا تھا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کے اندر ریاست کی شان ہوتی تھی، اللہ کا کلام ہوتا تھا، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمان ہوا کرتی تھی جو عوام الناس تک بات پہنچتی تھی، اور پھر عوام الناس اپنی قیادت کے ساتھ دست و بازو بن کر اس ریاست کے نظام کو مضبوط تر کیے جاتے تھے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ریاست جس کا آغاز مدینہ المنورہ سے ہوا، مدینہ طیبہ سے ہوا، اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنی وسعت عطا کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشینوں کی موجودگی میں ہی 22-24-26-27 لاکھ مربع میل تک وہ پھیل گئی. پاکستان کا رقبہ کتنا ہے؟ معاشرتی علوم میں پڑھا ہوگا، آپ لوگوں کو یاد ہوگا، 7,96,000 پتہ نہیں کتنے. تو پاکستان کا مربع رقبہ ہے لگ بھگ 8 لاکھ مربع میل یا کلو میٹر، تو ہاں اسکیئر کلو میٹرس. تو حضرت عمر کے دور میں اللہ تعالیٰ نے جو حکومت عطا فرمائی مسلمانوں کو وہ کتنی تھی؟ 22 لاکھ، بعض کے مطابق 24 لاکھ. تو یہ ایک اتنا بڑا ملک اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے جس کے اندر صحرا بھی ہیں، پہاڑ بھی ہیں، ریگستان بھی ہیں، ہریالی بھی ہے، میدان بھی ہیں، پٹھوار بھی ہیں، ٹھنڈے ایسے علاقے بھی ہیں جو پورا سال ہی برف پڑی رہتی ہے، ایسے علاقے بھی ہیں جو پورا سال ہی گرمی پڑی رہتی ہے، ایسے علاقے بھی ہیں کہ جہاں پہ گرمی، سردی، بہار، خزاں سب کچھ آتا ہے، ایسے علاقے بھی ہیں جہاں پہ نہری نظام موجود نہیں ہے، بارشوں کے اوپر ہی ڈیپینڈنسی ہے، اور ایسے علاقے بھی موجود ہیں کہ جہاں پہ نہری نظام ہے اور بارشوں کے اوپر ڈیپینڈنسی کم، دریاؤں کے اوپر ڈیپینڈنسی، نہری نظام کے اوپر ڈیپینڈنسی زیادہ ہے. ایسے علاقے بھی ہیں جہاں پہ آبادی اتنی زیادہ ہے کہ 1 کلومیٹر کے اندر ہزاروں لوگ رہتے ہیں، اور ایسے علاقے بھی موجود ہیں جہاں پر ہزاروں کلومیٹر چلتے جائیں اور کوئی بندہ نہیں رہتا. ایسی سلطنت اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی ہے جس کے اندر ایک صحرا ہو، ایک علاقہ ہو. مثال کے طور پر عرب میں لوگ، اب بھی سعودی عرب یا یو اے ای لے لیں یا اس دور کا عرب لے لیں، تو زیادہ تر علاقہ جو ہے وہ ایک ہی قسم کے پلان کے اوپر ہوتا تھا، ایک ہی قسم کا علاقہ ہوتا تھا، کیونکہ جو صحرا ہوتا ہے وہ ہزاروں بعض اوقات لاکھوں کلومیٹر تک پھیلا ہوتا ہے. اسی طرح پہاڑی سلسلے ہوتے ہیں، ہزاروں بعض اوقات لاکھوں کلومیٹر تک پھیلے ہوتے ہیں. بہت کم ایسی سلطنتیں ہوتی ہیں کہ جہاں پر اس طرح کا سب کچھ موجود ہو کہ وہ ایک ہی سلطنت کے اندر آ گیا. تو حضرت عمر فاروق کی سلطنت اس سے بھی کئی گنا بڑی تھی، اور وہ سلطنت ایسی نہیں تھی کہ جیسی آج ہے، جیسے کہ پاکستان آج ایک آزاد ملک ہے. اب آپ سب کے سوال آتا ہوگا کہ وہ کیا واقعی پاکستان آزاد ملک ہے؟ پاکستان آزاد ملک ہے؟
खिजर कह रहे हैं नहीं आज़ाद मुल्क, जो कहते हैं आज़ाद मुल्क है हाथ खड़ा करें, दो, जो कहते हैं कि पाकिस्तान आज़ाद मुल्क नहीं है वो हाथ खड़ा करें, एक दो तीन चार पाँच छः सात, अच्छा तो ज़्यादातर लोग कह रहे हैं पाकिस्तान आज़ाद मुल्क नहीं है। पहले तो ये समझ लें कि हज़रत उमर फ़ारूक की जो सल्तनत थी वो एक आज़ाद ममलिकत थी, एक आज़ाद सल्तनत थी जहाँ पर खलीफ़तुल वक्त का, अल्लाह ताला के खलीफा का हुक्म चलता था, किसी की इन्फ्लुएंस नहीं होती थी, किसी की जुर्रत नहीं होती थी कि वो खलीफा वक्त पर मुसलमानों की हुकूमत के ऊपर इन्फ्लुएंस कर सके। अगर किसी मुल्क की सल्तनत के ऊपर, किसी मुल्क की हुकूमत के ऊपर, किसी लीडर के ऊपर बाहर की फोर्सेस, मटेरियल फोर्सेस इन्फ्लुएंस कर सकें, उससे अपनी बातें मनवा सकें, तो वो आज़ाद मुल्क, आज़ाद ममलिकत बिल्कुल भी नहीं है। इस वक्त दुनिया में कितने आज़ाद मुल्क हैं? 200, इसराइल है, अमेरिका है, चाइना, अमेरिका, रूस, नॉर्थ कोरिया। ये अब यहाँ पे जो ऑडियंस बैठी हुई है, आप सब एक मिक्स्ड ऑडियंस है, कोई ऐसा है कि जो बिल्कुल भी पढ़ा लिखा नहीं है, कोई ऐसा है कि जो यूनिवर्सिटी क्वालिफाइड है, कोई ऐसा है कि कोई दरमियान में है, मिक्स्ड ऑडियंस है। और ये मिक्स्ड ऑडियंस ये कह रही है कि पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क नहीं है, और पाकिस्तान में सिर्फ चंद ही आज़ाद मुल्क हैं, जैसे ये इन्होंने कहा कि वो चार पांच मुल्क जिनके पास वीटो पावर है उन्हीं को हम आज़ाद कह सकते हैं। आज से कुछ दहाइयां पहले, ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, दुनिया के ऊपर एक निज़ाम चलता था जिसको कहते थे कॉलोनियल निज़ाम। जो कॉलोनीज थी उनका निज़ाम था, यानी कि जो ब्रिटिश एम्पायर थी उसने अपनी कॉलोनीज़ बनाई हुई थी, और इंग्लैंड यानी ग्रेट ब्रिटेन या ब्रिटिश एम्पायर, उसके पास पूरी दुनिया का चौथाई रकबा था, और बाकी कॉलोनीज़ ने डच एम्पायर और इसी तरह फ्रांस के लोगों ने और यूरोप के दूसरे ममालिक ने दुनिया के बड़े बड़े इलाकों के ऊपर कब्ज़ा किया हुआ था, और दुनिया के अक्सर ममालिक जो हैं इनकी कॉलोनीज़ का पार्ट थे, यानी कि दुनिया के जो ममालिक थे वो आज़ाद नहीं थे, उनके ऊपर हुकूमत यूरोपियन ममालिक की थी। लेकिन फिर ऐसा हुआ कि जब वर्ल्ड वॉर टू हुई, दूसरी जंग अजीम हुई, तो वो जो एक दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर थी ब्रिटिश एम्पायर, उस ब्रिटिश एम्पायर से पावर शिफ्ट हुई किसके पास? अमेरिकन एम्पायर के पास, यूनाइटेड स्टेट्स के पास। और वो एक ऐसा प्रोसेस था जिसके ज़रिए जो कॉलोनीज़ पहले बरतानिया के ज़ेरे इंतज़ाम थी, बरतानिया के ग़ुलाम थी, वो अमेरिका के ग़ुलाम बनती चली गई। मिसाल के तौर पर अगर मैं आपसे पूछूं कि जापान अमेरिका का दोस्त मुल्क है या दुश्मन मुल्क, तो आप क्या कहेंगे? दोस्त मुल्क है। किसी को पता है दुश्मन मुल्क? और किसी को? अब आपने यही सुना है कि क्योंकि जापान के ऊपर हिरोशिमा और नागासाकी पे अमेरिका ने एटम बम गिराए थे, तो कॉमन सेंस की बात है दुश्मन था इसीलिए गिराए थे, तो आपके जहन में यही बात आती है कि वो दुश्मन मुल्क है, सवाए इसके कि अगर किसी ने स्टडी किया हुआ हो तो उसको पता हो। आपकी इतला के लिए अर्ज़ है कि दुनिया में अमेरिका के जो बड़े बड़े एलाइज़ हैं, दोस्त ममालिक हैं, साथी ममालिक हैं, उनमें टॉप पे जापान आता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जिस मुल्क के ऊपर इन्होंने बम गिराए थे, एटम बम गिराए थे, वो मुल्क जापान अमेरिका का दोस्त कैसे बन गया, जिसको वो आजकल दोस्त कहते हैं? दरअसल वो होती एक मॉडर्न कॉलोनी है। पहले कॉलोनी ऐसी होती थी कि वो अपने एडमिनिस्ट्रेटर्स भेजते थे, गवर्नर जनरल भेजते थे, वॉइस रॉयज़ भेजते थे, जो मुख्तलिफ ममालिक को कंट्रोल करते थे, जैसे इंडिया में
वॉइस रॉयज होते थे ब्रिटेन की तरफ से, ग्रेट ब्रिटेन की तरफ से आते थे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में, वो इसी तरह से अपने अपॉइंटेड लोग भेजते थे, ब्यूरोक्रेट्स भेजते थे जो उस मुल्क को कंट्रोल करते थे। लेकिन फिर ये पावर शिफ्ट जब अमेरिका की तरफ हुई तो उन्होंने देखा कि ये तो एक बहुत एक्सपेंसिव काम है, आपको अपनी फ़ौज भी भेजनी पड़ती है, आपको अपनी एडमिनिस्ट्रेशन भी भेजनी पड़ती है, ब्यूरोक्रेसी भी भेजनी पड़ती है, और जब आवाम के ऊपर डायरेक्ट आपके फॉरेनर्स हुकूमत करते हैं तो आवाम के अंदर एक गुस्सा आता है, एक रिबेलियन आती है, उनसे बाहर निकलने का एक बगावत आती है। वहाँ से ये शिफ्ट फिर अमेरिकन एम्पायर की तरफ जब हुआ तो उन्होंने एक नई पॉलिसी निकाली, वो पॉलिसी ऐसी निकाली कि जिसको जिसके लिए किसी एडमिनिस्ट्रेटर को भेजने की ज़रूरत नहीं थी। और वो पॉलिसी ऐसी थी, वो पॉलिसी कैसी थी, मिसाल के तौर पर यहाँ पे ये अब्दुल्ला बैठे हुए हैं, अल्लाह ना करे इनको ज़रूरत पड़ जाए किसी काम में, इंतहाई मजबूर हो जाएं या मजबूर कर दिए जाएं, और इनको इतने पैसों की ज़रूरत हो कि मुझे भी पता हो कि ये कभी भी नहीं दे सकेंगे, और मैं वो पैसे इनको दे दूं, अल्लाह ना करे कि कभी ऐसी सिचुएशन आए, तो अगर तो मैं एक फेयर पर्सन नहीं हूँ, कर्ज़े हंसना देने वाला नहीं हूँ, अल्लाह से डरने वाला नहीं हूँ, तो अब मुझे पता है कि अब्दुल्ला ने ये पैसा कभी भी मुझे दे नहीं सकना, लिहाजा अब्दुल्ला मेरा सारी ज़िंदगी क्या बन के रहेगा, मकरूज बन के रहेगा और ग़ुलाम बन के रहेगा, हमेशा नज़रें नीची करके रखेगा मेरे सामने, अगर नहीं करेगा तो उसके पास पावर नहीं है, मेरे पास पावर है, मैं उसको अपनी पावर से दबा लूँगा। ये इकोनॉमिक वारफेयर जो है अमेरिका ने स्टार्ट किया पूरी दुनिया के ऊपर, और स्ट्रेटजिकली ग्रेट ब्रिटेन पूरी दुनिया की जो उस वक्त एक सबसे बड़ी पावर थी उसको ख़त्म किया वर्ल्ड वॉर टू में इस तरह की पोजिशंस लेकर। कहने को वो एलाई बना हुआ था ग्रेट ब्रिटेन का, लेकिन ऐसी पोजीशंस और ऐसी डिसीजंस लीं जिसकी वजह से ग्रेट ब्रिटेन टूटा और पावर शिफ्ट हुई अमेरिका की तरफ। इस वक्त दुनिया के ज़्यादातर ममालिक वो अमेरिकन कॉलोनीज बने हुए हैं, फाइनेंशियली उसके नीचे दबे हुए हैं और उसकी हाँ में हाँ मिलाने पे मजबूर हुए हुए हैं, और उसी का एक शाखसाना आपको पाकिस्तान में भी नज़र आता है। कहने को आपके कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि इक्तदार आला का मालिक अल्लाह ताला है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर वो एक्ट भी पास हुआ, इसी पार्लियामेंट से पास हुआ, जिसके अंदर लिखा हुआ है कि औरत चाहे तो अपने आप को मर्द कहलवा दे, मर्द चाहे तो अपने आप को औरत कहलवा दे, और फिर जो ख़ुद अपना वो जेंडर सेलेक्ट करेंगे उसी की बेस पे ज़िंदगी के सारे फ़ैसले भी होंगे, उसी की बेस पे शनाख्ती कार्ड भी होगा, उसकी बेस पे चाहे वो शादियां भी करते रहें, उसकी बेस के ऊपर चाहे कोई भी डिसीजन लेते रहें। हालाँकि अल्लाह ताला कुरान में ये वाज़े बता चुका है कि जिन्होंने ऐसी हरकत की थी अल्लाह ताला ने आसमान से उनके ऊपर ऐसा अजाब भेजा कि एक फरिश्ते ने अपने परों पर उठाया पूरी बस्ती कौम लूत को और उसको ऊपर लेकर गया और फिर वापस ज़मीन पे पटख दिया। फिर यही नहीं, फिर अल्लाह ताला ने ऊपर से पत्थरों की बारिश भी कर दी। इतने सख्त अल्लाह के अजाब और वईद के बावजूद आपके इस मुल्क के अंदर वो एक्ट पास हुआ हुआ है जिससे मैं आप और सब एग्री बिल्कुल भी नहीं करते, ना कर सकते हैं, और ना ही जो पॉलिटिशियंस बैठे हुए हैं, ना ही जो एडमिनिस्ट्रेटर्स बैठे हुए हैं, ना ही जो ब्यूरोक्रेसी बैठी हुई है वो इसकी हमायत कर सकते हैं। सब उसके मुखालिफ हैं, लेकिन सब को वो एक्ट पास करना पड़ रहा है क्योंकि हम आज़ाद नहीं हैं, हम ग़ुलाम हैं। और जब आपका वज़ीरे आज़म सरे आम आकर ये कहने लग जाए कि ग़ुलाम कौमों के पास चॉइस नहीं होती, तो फिर आप समझ जाएं कि ग़ुलामी किस हद तक पहुंच चुकी है। और ये ग़ुलामी किसकी है, एक जहल की है, एक जहालत और जुल्म के निज़ाम की है। हर दौर का एक फ़िरौन हुआ करता है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का फ़िरौन ज़ालिम था, बच्चों को ज़बह किया करता था। मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर का फ़िरौन इस कदर ज़ालिम था कि बापों से ख़ुद अपनी औलादों को ज़बह करवाया करता था, ज़िंदा दरगोर करवाया करता था।
وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, اس کا حساب قیامت والے دن کیا جائے گا جب اس زندہ دفن ہونے والی بچی سے پوچھا جائے گا کہ تجھے کس جرم میں دفنایا گیا تھا, کس جرم میں تجھے قتل کیا گیا تھا. آج کے دور کے فرعون آپ دیکھ لیں جو کس کو ذبح کرتے ہیں, کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. بچوں کو زندہ درگور کرنے والے آج کے دور کے فرعون ہیں, بچوں کو بموں سے جلانے والے, بموں سے پھاڑنے والے آج کے دور کے فرعون ہیں, بچوں کو بھوکا مارنے والے آج کے دور کے فرعون ہیں. یہ تو وہ ڈائریکٹ وارفیئر ہے جو وہ آج کے انسانوں کے اوپر, بچوں کے اوپر وہ ظلم کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو اکنامک وارفیئر کی وجہ سے جو بچے مرتے ہیں, جو دنیا میں بیماریاں پھیلتی ہیں, جو دنیا میں ظلم ہوتا ہے, جو ایکسیس ڈیتھس ہیں وہ ہوتی ہیں, وہ الگ ہیں. ایکسیس ڈیتھس یہ ہوتا ہے کہ مثال کے طور پر ایک ملک میں مورٹیلیٹی ریٹ ہے کہ اتنے پرسنٹ لوگ جو ہیں وہ فوت ہوتے ہیں ان ایوریج, لیکن اس کے اوپر کوئی ایسی اکنامک پالیسی لگا دی جائے, اس کو مقروض کر دیا جائے, اس کی امپورٹ ایکسپورٹ پہ کوئی ایسی پابندی لگا دی جائے, یا ٹیکسیشن بڑھا دی جائے, یا ایگریکلچر کے اوپر ایسی مشکلات پیدا کر دی جائیں کہ فارمرز کو فصلیں لگانے میں مشکل ہو, یا صحت کے معاملات کے اوپر کچھ ایسی پالیسی بنا دی جائے کہ لوگوں کو علاج کروانے میں مشکل ہو, اس کی وجہ سے ڈائریکٹ بم تو نہ گریں لیکن لوگوں کی اموات زیادہ ہو جائیں, پتہ نہ چلے, پتہ نہ چلے کہ یہ کس نے مارا ہے. لیکن جب کسی کوئی اپنا علاج نہ کروا سکے اور بخار کی وجہ سے ہی بچے فوت ہونے لگ جائیں, کوئی فلو کی وجہ سے ہی فوت ہونے لگ جائے نعوذ باللہ من ذالک, یا کھانا کم ملنے کی وجہ سے زندگی تو گزارتا رہے لیکن زندگی ویسی نہ گزار سکے کہ جیسی ایک صحت مند اور اچھی مناسب خوراک ملنے کی وجہ سے اس نے گزارنی تھی, اور اس کو ایسی بیماریاں لگ جائیں کہ وہ وقت سے پہلے ہی چل بسے, اس کو کہتے ہیں ایکسیس ڈیتھس. جتنی ڈیتھس نارملی اللہ تعالیٰ کے نظام میں ہوتی ہیں اس سے بڑھا دی جائیں یہ ہوتی ہیں ایکسیس ڈیتھس. یہ ایکسیس ڈیتھس جو ہیں یہ الگ ہیں جو یہ پوری دنیا میں کروا رہے ہیں, برما میں, یمن میں, عراق میں, افغانستان میں. ابھی چند دن پہلے کی رپورٹ ہے کہ دنیا میں بھوک کا گڑھ بن چکا ہے افغانستان, جہاں کہنے کو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے اپنی کرنسی کو بڑا اٹھا دیا ہے, ہم نے امریکہ کو نکال دیا ہے. تو پوری دنیا میں ان کا جو اکنامک وارفیئر ہے وہ الگ ہے. اس کے علاوہ جو ڈائریکٹ وہ بچوں کو ذبح کر رہے ہیں, قتل کر رہے ہیں, انسانوں کو زندہ درگور کر رہے ہیں, سویلینز کو مار رہے ہیں, کھیلتے ہوئے بچوں کو ذبح کر رہے ہیں, پوری کی پوری بستیوں کو بموں سے اڑا رہے ہیں, گھروں کے اندر سوتے ہوئے بالکل بے ضرر لوگوں کو تباہ کر رہے ہیں, وہ الگ ہے. اس دور کے فرعون میں, اس دور کے فرعون کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کو کہا تھا, هل اتاک حدیث موسیٰ اذ ناداہ ربہ بالواد المقدس طوا اذهب الى فرعون انہ طغا فقل هل لک الی ان تزکا واهدیک الی ربک فتخشا فاراہ الآیۃ الکبریٰ فکذب وعصا ثم ادبر یسعى فحشر فنادى فقال انا ربکم الاعلی فاخذه اللہ نکال الاخرۃ آخرت والاولا ان فی ذلک لعبرۃ لمن یخشى. کیا موسیٰ, کیا تم لوگوں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں اور ان کے امتیوں, هل اتاک حدیث موسیٰ, کیا تم لوگوں نے موسیٰ علیہ السلام کی بات نہیں سنی, کیا محمد الرسول کے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ نہیں سنا؟ اذ ناداہ ربہ بالواد المقدس طوا, جب موسیٰ جا رہے تھے سفر میں تو ان کے رب نے طوا کی وادی سے ان کو پکارا. اذ نادا ربہ بالواد المقدس طوا اذهب الى فرعون انه طغى. اے موسیٰ تو ایک عام سا شخص ہے, تو ابھی بکریاں چلا کر آ رہا ہے, تو واپس اپنے شہر کی طرف, اپنے ملک کی طرف جا رہا ہے, تیرے پاس مال و دولت نہیں ہے, تو ایک شہزادے کی زندگی گزارتے ہوئے یہاں سے نکلا تھا, تو واپس آ رہا ہے, تیرے پاس صرف ایک عصا ہے, تیرے پاس صرف ایک بیوی ہے, تیرے پاس صرف کپڑوں کا وہ جوڑا ہے جو تو نے پہنا ہوا ہے, تیرے پاس کوئی طاقت نہیں ہے, تو ایک تارک وطن کی زندگی گزار کر واپس جا رہا ہے, تجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, لیکن تیرا رب تیرے ساتھ ہے. اذهب الى فرعون انه طغى, جا فرعون کے پاس, انه طغى, تیرا رب نے کہا ہے کہ وہ میرا باغی ہو گیا ہے.
फकुल हल्लका इलान तजक्का, और उससे कह दे कि आ मैं तुझे अल्लाह से डरने का तरीका ना बताऊं। वह अह दिया का इला रबी का फतक्षा, और मैं तुझे तेरे रब की तरफ ना बुलाऊं ताकि तू डर जाए अपने रब से। फ़अराहुल आयतल कुबरा, लेकिन फिरौन ने अल्लाह की बड़ी बड़ी निशानियों को देखा। फ़कज़्ज़बा वअसा, लेकिन वो तो फिरौन था, वो तो चाहता था मैं जिसको चाहूँ ज़बा कर दूँ। वो तो जानता था कि मेरे पास इतनी ताकत है कि दुनिया का सबसे ताकतवर हुक्मरान हूँ मैं, सैकड़ों या शायद हज़ार साल के लगभग मेरी उम्र हो गई है, कभी मुझे किसी चीज़ ने तकलीफ़ नहीं पहुँचाई, कभी मेरे आगे कोई खड़ा नहीं हो सका, हर कोई मेरे आगे झुकता है, मैं खुदा बन के बैठा हुआ। फ़क़ज़्ज़बा वअसा, लिहाजा उसने इनकार कर दिया और उसने नाफरमानी की। किसकी की? उसको कौन नज़र आ रहा था? फिरौन को मूसा नज़र आ रहा था अलैहिस्सलाम। मूसा की पोशाक क्या थी? एक पुराना कपड़ा, एक सफ़र करके आने वाला वो शख्स जो बकरियां चराया करता था चंद दिन पहले तक। उसको कौन नज़र आ रहा था कि जो इसका तो असा भी बना हुआ नहीं है, ये तो वही बच्चा है ना जिसको मैंने अपने महल में पाला था, जब तक मैं पालता रहा तो ये शहजादा था, और जब मैंने पालना छोड़ दिया तो ये तारिके वतन हो गया, इसको बकरियां चरानी पड़ी, और आज एक पोशाक में, एक लिबास में, एक चादर में मेरे सामने आ गया है, मैं कैसे इसकी बात मान लूँ? उसको तो मूसा नज़र आ रहा था। उसको क्या मालूम था कि मूसा जिस सफ़र से आया है उस रस्ते में उसे कौन मिला है? इज़ नादाहु रब्बुहु बिलवादिल मुक़द्दस तुआ, उसको क्या मालूम था कि मूसा तो अल्लाह से बातें करता है? उसको क्या मालूम था कि तुआ की वादी में जो मूसा अलैहिस्सलाम के साथ पेश आया वो कोई आम वाकया नहीं था, फिरौन कैसे उसको देख सकता था? फ़क़ज़्ज़बा वअसा, उसको तो मूसा ही दिखता था, लिहाजा उसने इनकार कर दिया और नाफरमानी की। सुम्मा अदबरा यसा, फिर यही नहीं किया, फिर पीठ फेड़ के लोगों की तरफ मुतवज्जा हुआ और लोगों को बुलाया और जमा किया। फहशरा फनादा, लोगों को जमा किया और ऐलान किया। फ़कौला अना रब्बुकुमुल आला, उसको क्या मालूम था कि रब्बुकुमुल आला तो ऊपर है, अर्श का मालिक है। उसको क्या मालूम था कि रब्बुकुमुल आला ने उसको ढील दी हुई है। उसको क्या मालूम था कि रब्बुकुमुल आला ने उसको मुगालते में, गरूर में मुबतला कर दिया है। उसने कहा फ़क़ौला अना रब्बुकुमुल आला, उसने लोगों को जमा किया और कहा कि मैं तुम्हारा खुदा हूं, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। फ़अख़ज़हु अल्लाह नकाल आख़िरत वल ऊला, इतनी सी बात थी, ये बात उसने कहनी थी, उसने डटना था अपनी ज़िद के ऊपर, अपनी फिरौनियत के ऊपर, अल्लाह ताला ने उसको पकड़ लिया, उसके अगले पिछले करतूतों पर उसको पकड़ लिया, उसको निशाने इबरत बना दिया। और आप सबको मालूम है कि आखिरी दम तक जब वो दरिया में से गुज़र रहा था उसने यही सोचा कि मैं मूसा को पकड़ लूँगा, बनी इसराइल को जो आज के दौर के यहूदी हैं इनको पकड़ लूँगा और इनको सजा दूँगा। लेकिन अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की मौजूदगी की वजह से, मूसा अलैहिस्सलाम की इताअत में उन लोगों के चलने की, उन लोगों के मूसा अलैहिस्सलाम की इताअत में चलने की वजह से अल्लाह ताला ने फिरौन को निशान इबरत बना दिया। और अब उसके ऊपर जब पानी आने लगा तो फिर कहने लगा कि मैं मूसा और हारून के रब को मानता हूँ। लेकिन अल्लाह ताला ने कहा अलआन, अच्छा तो अब याद आई है, अलआन अच्छा तो तुझे अब याद आई है, तू तो फिरौन था, तू तो कहता था ना रब को मुलाला, अब क्या हुआ है? अब नहीं, अब जब अल्लाह ताला के अजल का वक्त आ गया, अल्लाह ताला के हुक्म का वक्त आ गया, कुन का वक्त आ गया, अब तौबा नहीं। वो जो फिरौन बना हुआ था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, जो लोगों को गैरत दिलाता था कि तुझे शर्म नहीं आती तेरे घर में बेटी है, ये जिंदा कैसे है, जाओ इसको दफना दे, जाओ इसको मार दे, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, ऐसे लोगों के ऊपर लोगों को प्रेशराइज करता था कि लोग खुद अपने बेटियों को कत्ल करने लग जाते थे। फिर उसके साथ जो हुआ, अल्लाह ताला ने किसी सरदार को भी नहीं चुना कि वो उसका जाके सर कलम करे, दो बच्चों ने जाकर उसका सर कलम कर दिया। और बच्चे भी अल्लाह ताला ने क्या बनाए थे, बच्चे भी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या उम्मती थे कि एक ही बाजू कट जाती है और वो उस बाजू के कटने से चीखता नहीं है, डरता नहीं है, अपना हाथ अपने पाँव के नीचे देता है, खींच के अपनी बाकी लटकी हुई बाजू भी निकाल देता है कि ये मेरी कटी हुई बाजू मेरे आगे रुकावट ना बन जाए। और अबू जहल का सर कलम कर दिया जाता है और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले ही पेश कर दिया जाता है
है, जंग तो बाद में होती है। ये हाल होता है उस दौर के फिरौन का। आज के दौर में भी जो फिरौन बने हुए हैं, जो इकोनॉमिक वॉरफेयर दुनिया के ऊपर इम्प्लीमेंट किए हुए हैं, पूरी दुनिया को अपने कब्जे में लेकर ये समझते हैं कि हम जितने मर्जी बच्चों को कत्ल करें, जितने मर्जी मासूमों को जिंदा दरगोर करें, जितने मर्जी लोगों को भूखा मार दें, हमें कोई पूछने वाला नहीं है। वक्त उनका भी आएगा और अल्लाह ताला के वादे सच्चे हैं। अल्लाह ताला ने पहले बहुत से फिरौनों को वासिल जहन्नुम किया है, अपने बंदों से करवाया है, बारी इन फिरौनों की भी आने वाली है। जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, बहता है तो जम जाता है। من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار। मुझे और आपको, हम सब को ऐसे चक्रों में बहलाया जाता है कि हम समझ ना सकें कि हमारे साथ क्या हो रहा है। मोबाइल फ़ोन उठाएंगे तो आपको टिकटॉक नज़र आएगी, जिसके अंदर फहाशी होगी, लड़कियां नाच रही होंगी। टिकटॉक बंद कर दें तो यूट्यूब खोल लें, उसके अंदर आपको रील्स नज़र आएंगी जिसके अंदर इंडियन ड्रामों के क्लिप्स होंगे। वो बंद कर दें, इंस्टाग्राम खोल लें तो उसके अंदर आपको रियल मैड्रिड और पता नहीं क्या क्या किस्म के फ़ुटबॉल क्लब नज़र आ जाएंगे, या मूवीज़ के क्लिप्स नज़र आ जाएंगे, या फ़नी मीम्स नज़र आ जाएंगी, या ऐसे अट्रैक्टिव प्रोडक्ट्स नज़र आ जाएंगी कि आप उनकी तरफ लपकते चले जाएंगे। मोबाइल फ़ोन रख दें तो आपको सामने टीवी नज़र आएगा जिसके अंदर ऐसे ड्रामे चल रहे होंगे कि इमोशनली आप उनके साथ अटैच हो जाएंगे। पूरी ज़िंदगी, पूरा दिन आपका उस इमोशन में गुजरेगा कि फ़लाँ ड्रामे में किसी बच्चे के साथ ऐसा क्यों हो गया, फ़लाँ लड़की की शादी क्यों नहीं हो रही थी। उसको बंद कर देंगे तो आप बाहर निकलेंगे, आपको बिल बोर्ड के ऊपर बड़ी बड़ी तस्वीर नज़र आ जाएगी कि आपको एक अच्छे लाइफस्टाइल की ज़रूरत है, आप महंगी लॉन पहने ताकि आप खूबसूरत लगें और सोसाइटी में बेहतर लगें। उधर से नज़रें नीची करेंगे तो सामने किसी भी जगह चले जाएंगे तो आपको कोई पोस्टर नज़र आ जाएगा जिसके अंदर आपको बताया जाएगा कि जब तक आप नेस्ले का स्किम्ड मिल्क नहीं पिएंगे तब तक आप एक्टिव नहीं हो सकते। उधर से आप नज़र बचाएंगे तो सामने आपको नज़र आ जाएगा कि डेयर डेविल बनने के लिए नऊज़ुबिल्ला आपको बहुत बहुत ताकतवर एडवेंचरस बनने के लिए स्टिंग पीने की ज़रूरत है। उधर से आप निकलेंगे तो आपको अखबार में नज़र आ जाएगा कि आज फलां फलां का मैच हुआ है, पिच अच्छी नहीं थी। इतनी टेंशन है आपको, कहीं कहीं पिच अच्छी नहीं है, किसी ड्रामे में किसी की शादी नहीं हो रही। उधर से फलां को कप्तान को हटा के दूसरे को लगा दिया है। उधर से ये मसला है कि इमरान खान जेल से नहीं निकल रहा। उधर से ये मसला है कि बुशरा बीबी निकल आई है लेकिन पेशावर चली गई है। फिर ये ज़्यादा बड़ा मसला है कि अली अमीन गंडापुर पता नहीं इस्लामाबाद आता है, बीच में गायब कहाँ हो जाता है। इतनी टेंशन है हमें इन सब चीज़ों की कि फिर ऊपर से थोड़ा सा दांत में दर्द हो गया तो अब टूथपेस्ट कौन सी सिलेक्ट करें, कॉलगेट सही है लेकिन डेंटोनिक वाले कहते हैं कि ये तो एक क्लासिक चीज़ है, उसको छोड़ दे तो फॉरेंस ले लें, नहीं तो सेंसोडाइन सही है उसको छोड़ दे। तो फिर इतनी देर में आपको प्यास लग जाएगी तो आपको पता चलेगा यार कोक पिए नहीं, यार वो तो बैर किया, चलो पाकिस्तानी पी लेते हैं, नेक्स्ट सही रहेगी। अच्छा वो पता चलेगा तो आपको पता चलेगा आज ऑफिस में दूसरे लड़के की टाई ज़्यादा अच्छी थी या उसकी पैंट अच्छी थी या कपड़े ज़्यादा अच्छे इस्त्री हुए हुए थे, तो मेरे पास आज फलां ब्रांड की टाई नहीं है, वेस्टकोट नहीं है, कपड़े नहीं है। उस टेंशन से निकलेंगे तो आपको पता चलेगा कि फ़लाँ ने गाड़ी नहीं ले ली है, मस्त रखो इसे ज़िक्र फ़िक्र सहरगाही में। ऐसा निज़ाम बना दिया गया है, ऐसा कंट्रोल करने का सिस्टम बना दिया गया है कि आपका दिमाग इन चीज़ों में जकड़ा रहता है। 32 साल के, 40 साल के, 36 साल के हो गए हैं, हमें यही नहीं पता कि जापान अमेरिका का दोस्त है कि दुश्मन, हमें यही नहीं पता कि उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अनहो की रियासत और सल्तनत कितने मुरब्बा मील थी। उनकी शायद मुरब्बा मील थी, मुझे भी सही नहीं पता, ये हाल है। हमने जो 7 लाख का हिसाब लगाया वो किलोमीटर का लगाया तो वो 1.5 गुना मजीद बढ़ जाए अगर वो मील हो तो। खैर ऐसा सिस्टम बना दिया गया है,
मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो अपने आप को अपने रब से जोड़े, अपने रब को पहचाने। उसके अलावा मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को क्या हुक्म दिया गया है? यगुज़ु अबसारिकुम, अपनी नज़रें नीची रखो, हल्की रखो। खाली नज़रें नामहरम से, गैर महरम से नीचे नहीं रखनी, हर मटीरियल से नीचे रखनी है। ये तमाम तर मटीरियल जो है ये अल्लाह के सामने एक पर्दा है जिसको देखकर जिसके अंदर हम मुबतला हो जाते हैं और हमें रब नज़र नहीं आता। और जब हमें रब नज़र नहीं आता तो हम नफ्स के हवाले कर दिए जाते हैं, और जब नफ्स के हवाले कर दिए जाते हैं तो फिर क्या होता है? कुछ याद आया कुरान में अल्लाह ताला क्या कहता है? वजअलना मिन बैनी अयदीहिम सद्दा व मिन खल्फिहिम सद्दा फाग़शैनाहुम फहुम ला युबसिरून। यह मटीरियल हमारे लिए दीवार बन जाता है। इस आयत का मतलब ऐसे समझ आएगा आपको कि ये जो मटीरियल है ये दीवार बन जाता है। रब नज़र नहीं आता, रब का हुक्म नज़र नहीं आता, रब का निज़ाम नज़र नहीं आता, रब का वो हुकूमत, वो निज़ाम, वो सिस्टम नज़र नहीं आता, रब के साथ वो कनेक्शन नज़र नहीं आता। वो जो वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, वो अल्लाह की रस्सी छूट जाती है। तो मोमिन का काम है कि सबसे पहले मटेरियल और उसकी तमाम चीज़ों से नज़रें नीची रखे। किसी के पास बड़ी गाड़ी है, हमारी बला से हसबुनल्लाहु वनीमल वकील, मेरे लिए अल्लाह काफ़ी है। अल्लाह ने उसे बड़ी गाड़ी दी है तो अल्लाह ताला ने मुझे ईमान दिया है। अल्लाह ताला ने उसे बड़ी गाड़ी भी दी है, ईमान भी दिया है, वाह सुबहान अल्लाह, मैं उसके लिए खुश हूँ कि अल्लाह ताला ने उसको ईमान दिया है। अल्लाह ताला ने फलां को चार बच्चे दिए हैं, फलां को एक भी नहीं दिया, मैं अल्लाह की तकसीम पर, अल्लाह की रजा पर राजी। मटीरियल से अपनी नज़रें नीची रखें सबसे पहले, और अल्लाह की रज़ा में राज़ी हो जाएं। मेरे साथ बोलें, रज़ी तो बिल्लाही रब्बा व बिल इस्लामी दीना व मुहम्मदिन नबिया। कि ऐ अल्लाह, ऐ रहमान, हम राज़ी हैं तेरे रब होने पर, तेरे परवरदिगार होने पर, तेरी तकसीम पर। और ऐ अल्लाह, हम राज़ी हैं जो दीन, तो जो इस्लाम, जो सिस्टम, जो हुकूमत का सिस्टम तूने नाजिल किया है, इस्लाम का सिस्टम तूने नाजिल किया है, उस पे हम राज़ी हैं। और हम इस पे राज़ी हैं कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे आखिरी नबी और रसूल है। हम तेरी हर तकसीम पर राज़ी हैं। ऐ अल्लाह, हमारे इन पर्दों को उठा दे। जब अल्लाह से हम ये दुआ करेंगे, ये कनेक्शन कायम करेंगे, तो अल्लाह हमें पर्दों को उठा देगा और फिर हमें अल्लाह डायरेक्ट नज़र आएगा। इस नीले आसमान से ऊपर हमारा डायरेक्ट कनेक्शन हो जाएगा। फिर कोई लाख पर्दों में आए, अल्लाह ताला किसी को जहाँ भी भेज दे, बनी इसराइल एक्सपेक्ट कर रहे हों कि आखिरी नबी, वो दुनिया के ऊपर हुकूमत कायम करने वाले, वो उनकी औलादों में आएंगे, उनकी नस्ल में आएंगे, उनके जीन्स में आएंगे, लेकिन वो बनी इस्माइल में आ जाएं, फिर भी नज़र आ जाएं मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम महदी, लोग एक्सपेक्ट कर रहे हों कि मदीना में आएंगे, लेकिन अल्लाह के नबी ने मशरिक से बता दिया हो, वो मशरिक से आ जाएं, चाहे अल्लाह ने छुपा के रखा हो, चाहे दाढ़ी ना हो, चाहे फ़िलहाल दीनी लिबादा ना हो, फिर भी नज़र आ जाए। जब पर्दे उठ जाएंगे, आगे की दीवार हट जाएगी, पीछे की दीवार हट जाएगी, ऊपर की दीवार हट जाएगी, तो फिर अल्लाह से डायरेक्ट कनेक्शन होगा। जब अल्लाह से डायरेक्ट कनेक्शन होता है तो फिर सिग्नल भी वहीं से आते हैं, फिर अपडेट्स भी वहीं से डाउनलोड होती हैं, फिर आपको वही नज़र आता है जो अल्लाह दिखाता है। और फिर मोमिन को अल्लाह को पहचानने के बाद ये मालूम होना चाहिए कि वअदल्लाहुल्लदीना आमनु वअमिलुस्सालिहाति लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्ज़ि कमास्तखलफल्लदीना मिन क़ब्लिहिम। के मोमिन ज़मीन पर अल्लाह का खलीफा है, और मोमिनों को अल्लाह ताला ने फिज़िकली भी, मटीरियली भी दुनिया की हुकूमत देनी है, और क़्यामत से पहले ये हो के रहना है। और मुझे और आपको, हम सबको पता होना चाहिए ये कि वो वक्त आ गया है, वो वक्त आ गया है, वो वक्त आ गया है। और अब दुनिया के फिरौनों की हुकूमत और फिरौनियत के ख़ात्मे का वक्त है, लिहाजा अब हमारे बच्चे बच्चे को पता होगा कि पाकिस्तान अमेरिका की कॉलोनी, अमेरिका का ग़ुलाम कैसे बना।
अब बच्चे बच्चे को पता होना चाहिए कि अमेरिका ने ब्रिटिश एम्पायर को ख़त्म करके दुनिया की हुकूमत कैसे हासिल की, और बच्चे बच्चे को पता होना चाहिए कि जापान अमेरिका के दुश्मन से अमेरिका का एलाई अमेरिका का सपोर्टर कैसे बना। दुनिया की जियोपॉलिटिकल एनवायरनमेंट के ऊपर हर एक की नज़र होगी, क्योंकि किसी का कॉल है कि कीप योर फ्रेंड्स क्लोज एनिमीज क्लोज़र। हमें दुश्मन का भी खूब पता होना चाहिए, दोस्त का भी खूब पता होना चाहिए, क्योंकि वो वक्त दूर नहीं है कि जब इन्हीं टाटों पर बैठने वाले, यही ज़मीन पर बैठने वाले, यही सुराका के जानशीन, ये उम्र फ़ारूक के जानशीन, यही वो अली इबन तालिब जैसे बच्चे, वही अनस इबन मालिक जैसे आम से बच्चे, वो हुज़ैफ़ा बिन जमान जैसे, अल्लाह ताला की मदद, अल्लाह ताला की नुसरत से अल्लाह ताला की ज़मीन पर अल्लाह के खलीफा और उनके जानशीन बन के बैठे होंगे। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसालिल मुस्लिमीन वलमुस्लिमात, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मद वअला आलिही वअसहाबिही वअहलि बैतिहिम अजमाईन। अगली दफ़ा से इंशाल्लाह मौसम तब्दील हो गया है, तो अगली दफ़ा से इंशाल्लाह 1 बजे के लगभग हम जुमा शुरू कर देंगे खुतबा इंशाल्लाह।